हाईकोर्ट के आदेश के बाद चला बुलडोजर। देवरिया में गिरी एक पुरानी मजार। उत्तर प्रदेश के देवरिया से एक बड़ी खबर सामने आई है। यहाँ हाईकोर्ट के आदेश के बाद एक मजार को गिरा दिया गया है। प्रशासन के अनुसार यह मजार सरकारी जमीन पर अवैध रूप से बनी हुई थी। बताया जा रहा है कि मजार काफी पुरानी थी, लेकिन जमीन सरकारी होने के कारण मामला अदालत तक पहुंच गया। हाईकोर्ट से आदेश आते ही प्रशासन ने कार्रवाई करते हुए बुलडोजर चलाया और मजार को हटा दिया। अधिकारियों का कहना है कि यह पूरी कार्रवाई कानूनी प्रक्रिया और कोर्ट के निर्देशों के अनुसार की गई है। सरकारी जमीन पर अवैध निर्माण को लेकर देश भर में लगातार सख्ती देखी जा